हेलो फ्रेंड्स, आइए बनाइए बेसन का शीरा। बेसन का दूध जो इस सर्दी रखे बीमारियों को कोसों दूर। 1 चम्मच देसी घी में 1 चम्मच बेसन को अच्छी तरह से भूनेंगे। फिर उसमें पिंच ऑफ सौंठ पाउडर और पिंच ऑफ हल्दी और थोड़े से ड्राई फ्रूट को अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे। बिल्कुल अच्छे से रोस्ट हो जाने चाहिए, बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। फिर हम इसमें 1 कप दूध, ये 1 कप का मैं बता रही हूँ आपको, आप इसके हिसाब से अपना बना सकते हैं। 1 कप दूध डाल के उसमें इलायची पाउडर और पिंच ऑफ काली मिर्च और 1 चम्मच ही मैंने शक्कर डाली है। और ये तैयार है आपकी मेडिसिन।